our last set for this session. The data is on the screen. Once again, there is a new kind of graph as you can see on the screen. So what I'm going to give you is, I'm going to give you about 4 minutes maximum to make sense out of this data, and then we'll quickly move on to the questions. So take maximum of 4 minutes to understand, and then let's move on. Pause the video for 4 minutes and resume when you're done. Okay, so I hope by now you are done with reading the data. Okay, there is one more information. So I would again like you to have a couple of minutes, take 2 minutes, read the instructions given, note them down, pause the video for 2 minutes. Alright, so I hope by now you've read the instructions, you've read these points. Please make sure that you have noted them down, or make sure that you have taken a screenshot so that you can refer it back to whenever you are needed. Let's go to the questions now. Question 1, what was the percentage profit of the store in 2018? What was the percentage profit of the store in 2018? Level of difficulty, very much moderate. I would say easy to moderate. I'm going to give you 2 minutes, not more than that. Pause the video for 2 minutes. Go back to each slide of the data. Jo bhi zarurat pade usko use kijiye aur 2 minute ke andar isko solve kijiye. Okay, I hope you are done with this question. Let's move on to the next one. What was the ratio of revenue generated from the produce department in 2017 to that in 2018? 8:5, 16:9, 4:3 or 9:16? That's question 2. I'm going to give you 2 minutes. This is easy to moderate. Pause the video for 2 minutes. Try it on your own and resume when you are done. Okay, so I hope you are done with question 2 now. Question 3. What percentage of the total profits for the store in 2016 was from the electronics department, and it's a theta question. Easy to moderate, take 2 minutes, pause the video and resume when you are done. Okay, so I hope you are done with this question as well. Let's come to the last question. What was the approximate difference in profit percentages of the store in 2017 and 2018? 8.3, 33.3, 25, 15.5. That's the last question. Easy to moderate. Take 2 minutes. Resume when you are done. Alright, so I hope you are done with question 4 and this set. So let us go back to the data and try to make sense out of it. Okay. First, let's have a look at what has been given in the graph. A large store has only 3 departments: clothing, produce, electronics. Good. The following figure shows the percentage of revenue and cost from the 3 departments for the years 2016, 17, 18. The dotted lines depict percentage levels. Achha. So dotted line jo hai wo percentage level hai. So aapko ye dekhna padega ki jaise ye first line jo hai, ye 10% hai, ye 20%, ye 30%, ye 40%, ye 50%. Okay? This is what you need to understand. Okay. For example, in 2016, 50% of store's revenue came from its electronic department. So इधर देखिए आप लोग, रेवेन्यू की बात चल रही है, ये लोग एग्जांपल दे रहे हैं कि भाई 2016 में, 2016 मतलब ब्लू वाला लाइन, ये इस पॉइंट पे है इलेक्ट्रॉनिक्स, मतलब ये 50% है, इसका मतलब पूरे स्टोर का 50% रेवेन्यू कहां से आया? इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट से आया. दैट इज व्हाट दे मीन. सो ऑब्वियसली बाकी वाला सम जो है 100 होना चाहिए, तो मतलब एक होगा 20 पे, एक होगा 30 पर, वैसा ही है ना. सो गुड, चलो इजिली अंडरस्टैंडेबल है. While 40% of its cost were incurred in the produce department. यहाँ पर same चीज़ cost के लिए दिया हुआ है. अच्छी बात ये है कि almost I can see everything is in terms of 10 के multiple, 10, 20, 30, 40. Okay. One thing I would like to inform everyone that जब भी कोई ऐसे type का नया कुछ set आता है, नया कुछ data या फिर नया graph आता है, more or less, more often than not, it is a very easy set. ये हमने पिछले 4-5 सालों में कैट में देखा है कि जब भी वो कुछ नए टाइप का डेटा इंट्रोड्यूस कर रहा है, वो हमेशा एक आसान टाइप का, जैसे कि स्पाइडर ग्राफ आपको याद होगा पिछले सेशन में हमने डिस्कस किया था, बहुत ही इजी क्वेश्चन, ऑब्जर्वेशन बेस्ड. यहां पर भी आपको ऑब्जर्वेशन बहुत ज्यादा यूज करना पड़ेगा. सो दिस इज अ इजी सेट, करेक्ट. चलिए, सो लेट्स, यहां तक तो चीजें समझ में आ रही है, आगे डेटा भी देख लेते हैं. इन दिस सेटअप प्रॉफिट इज कंप्यूटेड एज रेवेन्यू माइनस कॉस्ट एंड प्रॉफिट परसेंटेज प्रॉफिट एज प्रॉफिट अपॉन कॉस्ट इनटू 100. सो वही है जो हमें पता है.
It is known that the percentage profit for the store in 2016 was 100%. देखो ये important है कि भाई profit percentage 2016 में 100% था. The store's revenue doubled from 2016 to 17. ये भी एक अच्छा information है. And its cost doubled from 2016 to 18. ये भी एक अच्छा information है. There was no profit from the electronics department in 2017. 2017 में इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई प्रॉफिट नहीं, मतलब कॉस्ट वाज इक्वल टू रेवेन्यू, देयर वाज नो प्रॉफिट. इन 2018 द रेवेन्यू फ्रॉम द क्लोथिंग डिपार्टमेंट वाज द सेम एज द कॉस्ट इनकर्ड इन प्रोड्यूस डिपार्टमेंट. देखिए इन 2018 द रेवेन्यू फ्रॉम क्लोथिंग डिपार्टमेंट वाज द सेम एज द कॉस्ट इन प्रोड्यूस डिपार्टमेंट. कुछ कुछ चीजों को इक्वल दिया हुआ है और इसको यूज करेंगे हम लोग. चलिए तो पहले हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ. क्वेश्चन वन, व्हाट वाज द परसेंटेज प्रॉफिट of the store in 2018. ये पूछा है, what was the percentage profit of the store in 2018. डेटा पे वापस चलते हैं. चलिए now percentage profit 2016 में कितना था? 100%. 2016 में percentage profit 100 था overall, है ना. The percentage profit of the store 100% था. इसका मतलब क्या होगा कि revenue cost से double होगा. revenue cost से डबल होगा. कब? कौन से ईयर में? 2016 में ही. ओके सो अगर हम कुछ वैल्यूज को अज्यूम करें, अगर हम कुछ वैल्यूज को अज्यूम करें तो शायद हम कहीं पे पहुंच सकते हैं. लेट्स से 2016 कॉस्ट अज्यूम करते हैं 1000. सो रेवेन्यू कितना होगा? 2000. कॉस्ट अज्यूम करते हैं 1000, तो रेवेन्यू कितना होगा? 2000. सो लेट मी डू वन थिंग, लेट मी यूज द स्पेस जो मेरे पास यहां पर है. ठीक है, सो 2016 2017 2018, यहां पर लिख रहे हैं कॉस्ट, यहां पर लिख रहे हैं रेवेन्यू. 2016 का कॉस्ट हमने लिया है 1000, इसलिए 2016 का रेवेन्यू हो जाएगा 2000. ओके, क्या और कुछ पता चल सकता है हमें? देखिए स्टोर रेवेन्यू डबल्ड फ्रॉम 2016 to 17, मतलब ये 2000 तो ये 4000, एंड कॉस्ट डबल फ्रॉम 16 से 18, तो कॉस्ट यहां जाकर 2000 हुई. ठीक है, लेट मी ड्रॉ सम लाइन सो अच्छे से आप इस टेबल को समझ पाओ. ओके, दो चीजें नहीं मालूम, 2017 का कॉस्ट, 2018 का रेवेन्यू. ठीक है, 2018 the revenue from the clothing department was the same as the cost incurred in the produce department. देखो ये कुछ पता चला हमें. 2018 में revenue from clothing was the same as cost in produce department. 2018 में produce का जितना cost था, चलो देख लेते हैं, हमारा overall cost 2000 है. ठीक है, produce का cost 2018 में, produce का cost 2018 मतलब green, produce मतलब ये 50% है. 2018 में प्रोड्यूस का कॉस्ट 50% है, इसका मतलब ये होगा 1000 हमारे हिसाब से. सो प्रोड्यूस 2018 में प्रोड्यूस का कॉस्ट इज 1000, है ना, क्योंकि हमारा ओवरऑल कॉस्ट 2000 है. 1000 था रेवेन्यू फ्रॉम क्लोथिंग डिपार्टमेंट, इसको यूज करेंगे. 1000 था रेवेन्यू फ्रॉम क्लोथिंग डिपार्टमेंट. रेवेन्यू आ जाते हैं 2018 मतलब ग्रीन लाइन, क्लोथिंग मतलब ये 40%, इसका मतलब 40% इज 1000. 40% 1000 है, तो 100% कितना होगा? 2500. सो वी हैव गॉट द रेवेन्यू फॉर 2018 पीरियड विच इज 2500. करेक्ट, ये चीज अभी समझ में आ रही है अपन को. ठीक है, नाउ रेवेन्यू 2017 में 4000 था. और एक और चीज अपने पास है, देयर वाज नो प्रॉफिट फ्रॉम द इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट. इलेक्ट्रॉनिक्स में 2017 में कोई प्रॉफिट ही नहीं था, मतलब कॉस्ट इज इक्वल टू रेवेन्यू. सो चलते हैं, ओवरऑल रेवेन्यू 4000 है, ध्यान रखना. चलो 2017 की बात करनी है, इलेक्ट्रॉनिक्स में कोई प्रॉफिट ही नहीं हुआ, इसका मतलब ये रेड वाला लाइन इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब ये 50% 40% 30% ऑफ रेवेन्यू. So 30% of 4000
इज इक्वल टू, वापस आते इधर इलेक्ट्रॉनिक्स का कॉस्ट, कॉस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स का 40%, 40% ऑफ कॉस्ट, 30% ऑफ 4000 कितना होगा, 30% ऑफ 4000 1200, सो हम लिख सकते हैं कि 40% ऑफ कॉस्ट इज 1200, सो 100% ऑफ कॉस्ट कितना होगा, अगर 40% 1200 है तो 100% कितना होगा, 3000। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस एवरीवन, हमें जो मिसिंग वैल्यू था वो 3000 ये भी मिल चुका है। अब हमारे पास सब कुछ है, नाउ वी हैव एवरीथिंग एंड वी कैन आंसर ईच क्वेश्चन। चलिए विल गो टू द क्वेश्चंस नाउ। What was the percentage profit of the store in 2018 का percentage profit? देखिए cost 2000 है, revenue 2500 है, profit 500 over 2000, that is what? 25%. So पहले question का answer is 25%, 500 over 2000, that is 25, 1/4, 25%. आसान question, right? Is it a moderate बोलूँ मैं इसको? दो मिनट बहुत ज्यादा था इसके लिए। क्वेश्चन टू, व्हाट इज द रेशियो ऑफ रेवेन्यू जनरेटेड फ्रॉम प्रोड्यूस डिपार्टमेंट इन 2017 टू 18? प्रोड्यूस का ही देखना है, रेवेन्यू देखना है, और वो भी 17 से 18। चलिए देखते हैं प्रोड्यूस का रेवेन्यू 17 से 18। 2017 में रेवेन्यू था 4000, 2018 में था 2500, 2017 में 4000, यहां पर 2500। ओके, प्रोड्यूस देखो, प्रोड्यूस रेवेन्यू ही देखना है। प्रोड्यूस मतलब ये 2017 मतलब, अच्छा परसेंटेज सेम था 40-40, देखो परसेंटेज प्रोड्यूस का सेम है 40-40, इसका मतलब जो रेवेन्यू का रेशियो होगा वही उसके 40% का रेशियो होगा, ऑब्वियसली जो 100-100 का रेशियो होगा वही 40-40 का रेशियो होगा। तो बस आपको रेवेन्यू का रेशियो निकाल देना है 17 से 18, वो हम निकाल सकते हैं। 17 से 18 रेवेन्यू का रेशियो है 40:25, मतलब 8:3। सॉरी 8:5, माय बैड, 8:5 एंड 5:5, सो 8:5 इज द आंसर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, 8:5 ऑप्शन ए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ना। कैसे किया, बेसिकली हम क्या कह रहे हैं कि 100% ऑफ 2017 रेवेन्यू नीचे 100% ऑफ 2018 रेवेन्यू, राइट और ये हमने क्यों 100 लिया, बिकॉज ऑब्वियसली 40% भी सेम होगा, इसलिए हमने 40-40 में नहीं किया, हमने सीधा 100% का रेशियो ले लिया और वही हमारा आंसर बन गया, है ना। क्वेश्चन थ्री पे आते हैं, व्हाट परसेंटेज ऑफ टोटल प्रॉफिट्स फ्रॉम द स्टोर फॉर द स्टोर इन 2016 वाज फ्रॉम द इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट? परसेंटेज और प्रॉफिट 2016 में इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट था, व्हाट परसेंटेज ऑफ टोटल प्रॉफिट्स? पहले तो टोटल प्रॉफिट निकालना पड़ेगा कौन सा 2016 का, और उसमें से इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट से कितना था यह पूछा है। चलो 2016 इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉफिट, 2016 इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉफिट, 2016 में कॉस्ट 1000 है, रेवेन्यू 2000 है, ये पहले मैं नोट कर लेता हूं, कॉस्ट 1000 रेवेन्यू 2000, दैट मींस प्रॉफिट अमाउंट में कितना होगा 2000 माइनस 1000 मतलब 1000, ठीक है। इसमें से कितना प्रॉफिट कौन से डिपार्टमेंट में, इलेक्ट्रॉनिक्स इफ आई रिमेंबर करेक्टली, इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। चलिए इलेक्ट्रॉनिक्स का प्रॉफिट निकालते हैं, 2016 रेवेन्यू इलेक्ट्रॉनिक्स कितना परसेंट है, 50%, देखिए ये ब्लू वाला लाइन, ये 50%, मतलब बेसिकली इसका रेवेन्यू कितना था, 50% ऑफ रेवेन्यू ऑफ द टोटल रेवेन्यू 2000 का 50%, है ना। और कॉस्ट कितना था इलेक्ट्रॉनिक्स का, कॉस्ट मतलब यहां पर ये रहा, ये होगा 50 40 30
30% इसका कॉस्ट था, 50% रेवेन्यू 30% कॉस्ट, 50% रेवेन्यू 30% कॉस्ट। चलो रेवेन्यू 50% मतलब कितना 1000, कॉस्ट 30% मतलब कितना 300। सो यहां से प्रॉफिट आ रहा है 700। प्रॉफिट बहुत बड़ा दे रहा है इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट 700 का। ओवरऑल प्रॉफिट 1000, इसका मतलब आंसर क्या होगा 700 अपॉन 1000 एज अ परसेंटेज, दैट इज नथिंग बट 70%। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, काफी पॉसिबिलिटी है गलती होने की। सो 700 अपॉन 1000 इज 70%। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था और बहुत चांसेस यहां पर गलती होने के। क्वेश्चन 4 एंड लास्ट क्वेश्चन, What was the approximate difference in profit percentages of store in 2017 से 18? हमें profit percentage निकालना है, चलो निकाल देते हैं 17 से 18। 17 से 18 profit percentage। यहां पर profit percentage में कितना होगा? चलिए 17, यहां पर 1000 का profit over 3000 तो 33.33। यहां पर कितना है 25%, है ना 500। So what is the difference between these two? 33.33 माइनस 25 दैट इज 8.3। सो हमारा आंसर मिल गया 8.33। 2017 प्रॉफिट इज 33.33, 2018 प्रॉफिट इज 25, डिफरेंस इज 8.33, नियरेस्ट आंसर इज दिस ऑप्शन ए 8.3। वेरी इजी क्वेश्चन, कुछ नहीं था, वैल्यू अज्यूम करना, टेबल बनाओ, खत्म करो। यू कैन सॉल्व इट अंडर 10 to 12 minutes, आप इसको 10 to 12 minutes के अंदर सॉल्व कर सकते थे, राइट? सो दिस सेशन फोकस्ड ऑन द डेटा इंटरप्रिटेशन सेट्स ऑफ कैट 2019 स्लॉट 2। आई होप यू हैव एंजॉयड दिस सेशन, आई होप यू हैव लर्नड अ लॉट, एंड इन द नेक्स्ट सेशन वी विल बी लुकिंग एट 2020 का कैट का पेपर, उसके एलआरडीए के सेट्स की बात करेंगे। So till then, stay safe. I hope you have enjoyed this session. Thank you.